My name is Vikas Nelwal, resident of E41H, first floor, street number 13, राजापुरी, उत्तम नगर, न्यू दिल्ली। एक्चुअली 18/5 को रात को मेरे को हाई फीवर और ड्राई कॉफ महसूस हुआ। फिर मैंने रात को अपनी वाइफ को बोला कि मेरे को हॉस्पिटल में एडमिट होना है। अब हॉस्पिटल में एडमिट होने का मेरे को आइडिया क्या था कि 2019 में मेरी वाइफ को डेंगू पॉजिटिव निकला था। तो मैं उस समय बिना सोचे समझे, क्योंकि आकाश का नाम ही बहुत बड़ा नाम है एक, और सबसे बड़ा बेनिफिट हम लोगों के लिए क्या है इधर की, एक घर के पास में है आकाश। तो मैंने बिना सोचे समझे अपनी वाइफ को 2019 में यहाँ पे एडमिट किया। तो जब मैंने उस समय 2019 में अपनी वाइफ को यहाँ पे एडमिट किया, तो मैंने ये महसूस किया, मैंने यहाँ पे रह के 5 डे मेरी वाइफ यहाँ पे एडमिट रही। मैंने यहाँ पे ये देखा एवरी स्टाफ, चाहे वो डॉक्टर बिहेवियर हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, मैनेजमेंट हो, आपका ये हाउस कीपिंग हो, एवरी वन स्टाफ, इतना अच्छा बिहेवियर कि मैं उसी समय समझ गया था कि आगे इन फ्यूचर अगर मेरे को या मेरी फैमिली को किसी को भी अगर कोई कुछ प्रॉब्लम भी होती है तो मैं विदाउट लेट इमीडिएटली आकाश, सबसे पहले फर्स्ट ऑफ प्रायोरिटी मेरी आकाश रहेगी। तो मैंने बिना सोचे समझे डिसाइड किया कि मैं आकाश में एडमिट हूँगा। उसके बाद डॉक्टर अक्षय बुद्धिराजा जो मेरा ट्रीटमेंट देख रहे थे, उन्होंने बहुत अच्छी तरह से मेरे को ट्रीटमेंट दिया। यहाँ का नर्सिंग स्टाफ, यहाँ का जो मैं पहले भी बोल चुका हूँ, हाउस कीपिंग स्टाफ, बहुत ही अच्छा बिहेवियर और गुड सर्विस है। थैंक यू आकाश।